ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ଆମେ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ମେନୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା, କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆସ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ତୁମେ PDFର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ କ'ଣ ଜାଣିଛ କି? PDFର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ପୋର୍ଟାବଲ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଫର୍ମାଟ। ଆମେ PDF ଫାଇଲ୍ କାହିଁକି ତିଆରି କରିଥାଉ? ଯଦି ଆମେ ଚାହିଁବା କି କେହି ଆମର ଫାଇଲ୍ରେ କିଛି ଚେଞ୍ଜ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, ଆମେ ଆମର ଫାଇଲ୍କୁ PDF ଫର୍ମାଟକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିଥାଉ। ସେଭ୍ ଏବଂ ସେଭ୍ ଏଜ୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ? ଯଦି ଆମେ ଆମର ଫାଇଲ୍କୁ ପରେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁ, ଆମେ ସେଭ୍ କିମ୍ବା ସେଭ୍ ଏଜ୍ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ। ସେଭ୍ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଆମର ଫାଇଲ୍କୁ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ଯେକୌଣସି ଜାଗାରେ ସେଭ୍ କରିପାରିଥାଉ ଏବଂ ଆମ ଫାଇଲ୍ର ଯେକୌଣସି ନାମ ଦେଇପାରିଥାଉ ନିଜ ଇଚ୍ଛାରେ। ଯେତେବେଳେ ଆବଶ୍ୟକ ସେତେବେଳେ ଆମେ ଆମର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିପାରିଥାଉ ଏବଂ ଦେଖିପାରିଥାଉ। ସେଭ୍ ଏଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଆମର ସେଭ୍ ହୋଇଥିବା ଫାଇଲ୍ ଗୁଡ଼ିକର ନାମ ଏବଂ ଜାଗାକୁ ଦେଖିପାରିଥାଉ। ଯଦି ଆମେ ଚାହିଁବା, ଆମେ ନାମ ଏବଂ ଜାଗା ଦୁଇଟିକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବା। ଏବେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ରାଇଟର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ତେବେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ରାଇଟର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିଦେଲ କି ନାହିଁ? ଯଦି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ରାଇଟର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିନାହଁ, ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଶିଖ। ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ରାଇଟର ପେଜ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ବାମ ହାତର ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ୱିଣ୍ଡୋ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ଆର୍ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ ଯାହାକୁ ରନ୍ କମାଣ୍ଡର ବକ୍ସ କୁହାଯାଏ। ଏଥିରେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ସ୍ପେସ୍ ନ ଦେଇ ଏସ୍ ରାଇଟର ଲେଖ। ତାପରେ ଓକେ ବଟନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ରାଇଟରର ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଆଜି ତୁମେ ଏଡିଟ୍ ମେନୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ତେବେ ଆଜି ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିବା ସେ ବିଷୟରେ ଟିକେ ଦେଖିନେବା। ଆଜି ତୁମେ ଯାହା ଶିଖିବ ସେଗୁଡ଼ିକ ହେଲା ଆଣ୍ଡୁ, ରେଡୁ, କଟ୍, କପି, ପେଷ୍ଟ, ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ଏବଂ ଫାଇଣ୍ଡ ଏବଂ ରିପ୍ଲେସ୍। ତୁମ ଆଗରେ ଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଟାଇପ୍ କର। ତୁମେ ପାରାଗ୍ରାଫଟିକୁ ଟାଇପ୍ କରିଦେଲ କି? ଠିକ୍ ଅଛି, ଏବେ ଆସ ଏଡିଟ୍ର ସବ୍ ମେନୁ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଆଣ୍ଡୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ଆମେ ଆଣ୍ଡୁ ସବ୍ ମେନୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ ତୁମେ ଜାଣିଛ କି? ଆଣ୍ଡୁ ସବ୍ ମେନୁ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ପେଜ୍ରେ କରିଥିବା କାମକୁ ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ହଟାଇ ପାରିବ। ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ତୁମେ ଶବ୍ଦ କିମ୍ବା ଚିତ୍ରକୁ ହଟାଇ ପାରିବ। ତୁମେ ଆଣ୍ଡୁ ସବ୍ ମେନୁକୁ ଦୁଇଟି ମାଧ୍ୟମରେ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ, ଏଡିଟ୍ ମେନୁରୁ କିମ୍ବା ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ବ୍ୟବହାର କରି। ଏହାର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ପ୍ଲସ୍ ଜେଡ୍ ବଟନ୍। ଆସ ଆମେ ଆଣ୍ଡୁର ବ୍ୟବହାର କିପରି କରିବା ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖି ଶିଖିବା। ଏବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି ଆମେ
अंडू कमांड किपरी व्यवहार करा जाए ताहा सिखिबा। अंडू कमांड व्यवहार करिया पई तुम्हें एडिट मेनू रु करि परिबो किंबा शॉर्टकट कमांड व्यवहार करी करि परिबो। एडिट मेनू रु अंडू कमांड को व्यवहार करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाख को नहीं कि जाओ जो भली वीडियो रे देखि पारुछ एवं गोटे थर क्लिक कर देखिपारिबो सेठारे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथिरे प्रथम ऑप्शन अंडूर रहिछि याकू गोटे थर क्लिक कर एवं तुमे देखिपारिबो तुमे टाइप करिथिबा शेष लाइन टी लिभि जाइछि अर्थात हटि जाइछि। एहाकु मध्य तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस जेड बटन व्यवहार करी करी पारिबो। एबे कंट्रोल प्लस जेड बटन को दबाओ एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो आउ गोटे लाइन लिभि जाइछि जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछो एवं जदि आउ थरे अंडो कमांड व्यवहार करिया पई चाहिबो एडिट मेनू रे व्यवहार करि पारिबो एवं वीडियो रे देखाइथे भली आउ थरे एडिट ऑप्शन को जाई अंडो कमांड उपरे आउ थरे क्लिक कले तुम्हें देखि पारिबो आउ गोटे लाइन लिभि जाइछि। सेही भली जदि आउ थरे करूछो तुम्हें देखिपारिबो आउ गोटे लाइन लिभि जाइछि। एही भली भाबरे तुम्हें लाइन गुड़ी को लिभाई पारिबो। एही भली तुम्हें अंडर ऑप्शन को व्यवहार करी पारिबो। एबे आसो रेडू किपरी व्यवहार करा जाए ताहा सिखिबा। तुम्हें जानिछो कि आमे रेडू काहे कि व्यवहार करी थाउ अंडूर ठीक विपरीत हेउची रेडो यार अर्थ तुम्हें अंडू व्यवहार करी जहाँ भी शब्द किंबा चित्र हटाई थिलो ताहाकु रेडू कमांड व्यवहार करी पुनर्बार पाई परिबो। तुम्हें रेडू ऑप्शन को दुईटी माध्यम रे व्यवहार करी परिबो एडिट मेनू किंबा शॉर्टकट कमांड व्यवहार करी। एहार शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वाई। आसो एही वीडियो को देखिबा एवं आमे रेडोर व्यवहार काहीकि करू ताहा जानिबा। एबे आमे रेडू ऑप्शन रो व्यवहार किपरि करा जाए ताहा ए वीडियो देखि सिखिबा। तुम्हें या पूर्वरु अंडू कमांड व्यवहार करी लाइन गुड़ी को लिभाई थिलो। रेडू कमांड अंडू कमांड रो ठीक विपरीत अटे अर्थात अंडू कमांड द्वारा तुम्हें लिभाई थिबा लाइन गुड़ी को पुनर्बार आमे रेडू कमांड व्यवहार करी पाई परिबा। एथिपाई तुम्हें निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाख को नहींक जाओ जोपरि वीडियो रे देखि पारु छ एवं गोटे थर क्लिक कर सेठारे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं तुम्हें देखि पारिबो सेठारे गोटे ऑप्शन रिड्यू रही छि या को गोटे थर क्लिक कर जेउ भली वीडियो रे देखि पारु छ तुम्हें देखि पारिबो तुम्हार लिभि थिबा शेष लाइन टी आसी जाइछि एवं सही भली जदि आउ थरे तुम्हें एडिट ऑप्शन रु रिड्यू ऑप्शन को व्यवहार करुछ तेबे लिभिथिबा लाइन टी पुनर्बार आसी जिवो। एही भली भाबरे तुम्हें लिभिथिबा लाइन को पाई परिबो एवं रेडू को तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वाई बटन व्यवहार करी मध्य पाई परिबो जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ किंबा एडिट ऑप्शन रु रेडू ऑप्शन को क्लिक करी लिभिथिबा लाइन को मध्य पाई परिबो जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ। एही भली भाबरे तुम्हें रेडू ऑप्शन रो व्यवहार करी परिबो। एबे आसो कट सब मेनू विषय रे सिखिबा। तुम्हें कहि परिबो कि आमे कट सब मेनू को काहे कि व्यवहार करी थाउ आमे कट सब मेनू को कौनसी टेक्स्ट किंबा लाइन को हटाइबा पई व्यवहार करी थाउ एवं आमे टेक्स्ट किंबा लाइन को गोटिए जागा रु हटाई आउ गोटिए जागा रे पेस्ट करिया पई व्यवहार करी थाउ। आमे कट सब मेनू को दुईटी माध्यम रे व्यवहार करी परिबा एडिट मेनू रु किंबा शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एक्स बटन व्यवहार करी कट कला बेले जदि समान टेक्स्ट किंबा लाइन को अलग जगह को नेबा को चाहिबा तेबे से जगह रे तुमको
पेस्ट को व्यवहार करिया पई हेबो। एबे आसो पेस्ट विषय रे सिखिबा। कहि परिबो आमे पेस्ट सब मेनू को काहे की व्यवहार करिथाउ? कॉपी किंबा कट सह पेस्ट कमांड व्यवहार होइथाय। आमे जेते बेले कट व्यवहार करिथाउ आमे केवल गोटे शब्द को हटाई थाउ। तेणु जेते बेले आमे सही शब्द को आउ गोटे नुआ जागा को आनिया पई चाहिबा आमे पेस्ट व्यवहार करिबा। तुमे पेस्ट को दुईटी माध्यम रे व्यवहार करि परिबो, एडिट मेनुरु किंबा शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वी बटन व्यवहार करी। एहा मने रखिया पई गुरुत्वपूर्ण अटे कि आमे जेते बेले कट व्यवहार करिया पई चाहुचु आमे चाहुथिबा टेक्स्ट को सिलेक्ट करिया पई हेबो, जहा द्वारा कंप्यूटर जानिबो कि आमे सिलेक्ट करिथिबा टेक्स्ट को कट करिया पई चाहुचु। एबे आसो आमे कट रो व्यवहार कले कोन होइथाय एही वीडियो रे देखिबा। एबे एही वीडियो देखि आमे कट ऑप्शन रो किपरि व्यवहार करा जाय ता सिखिबा। एथिपई प्रथमे आमे चाहुथिबा पैराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करिया पई होइथाय जहा को आमे कट करिया पई चाहुचु, एवं सिलेक्ट करिया पई तुमे शिफ्ट एवं एरो की व्यवहार करि परिबो, एवं वीडियो रे देखाई दिया भली तुमे तुमरो पैराग्राफ को सिलेक्ट करि परिबो। एहा परे एही ऑप्शन टी को कट करिया पई निजरो कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नेकि जाओ जेउ भली वीडियो रे देखि पारु छो, एवं सेठारे गोटे थरो क्लिक करो। सेठारे थिबा कट ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुमे सिलेक्ट करिथिबा पैराग्राफ टी कट होइ जिवो। एहा को तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एक्स बटन व्यवहार करि मध्ये करि परिबो। एहा परे तुमे कट करिथिबा पैराग्राफ को आउ थरे पाइया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर जो जगह अछि सेहिठारे पेस्ट करि परिबो, एवं पेस्ट करिया पई तुमे पुनर्बार निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाखो को नेकि जाओ एवं सेठारे गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे सेठारे थिवा पेस्ट ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो, जहा द्वारा तुमे कट करथिबा पैराग्राफ टी पुनर्बार आसी जिवो, एवं पेस्ट करिया पई तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वी बटन मध्ये व्यवहार करि परिबो। सेही परे एहा को आउ थरे पाइया पई तुमे एडिट मेनुरु एहा को पेस्ट करि परिबो किंबा शॉर्टकट कमांड व्यवहार करि मध्ये करि परिबो जों भली वीडियो रे देखि पारु छो। एही भली भाबरे तुमे कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। एबे आसो आमे कॉपी सब मेनू विषय रे सिखिबा। तुमे जानि छो कि आमे कॉपी कोन पई व्यवहार करू? आमे कॉपी सेते बेले व्यवहार करि थाउ जेते बेले आमको आमर डॉक्यूमेंट रे कोनसी टेक्स्ट लाइन किंबा पैराग्राफ को गोटे रु अधिक थर व्यवहार करिया पई होइथाय। आमको आउ थरे ताहा को पाइया पई आमर डॉक्यूमेंट रे अलगा अलगा जगह रे कॉपी एवं तापरे पेस्ट व्यवहार करिया पई होइथाय। मने रखिबो आमको कट किंबा कॉपी सह पेस्ट को व्यवहार करिया पई होइथाय। कॉपी द्वारा आमे केवल दिया जाइथिबा टेक्स्ट को कॉपी करि परिथाउ, एवं एहा को आमो पेज को आनिया पई आमको पेस्ट व्यवहार करिया पई होइथाय। कॉपी मध्ये दुईटी माध्यम रे व्यवहार होइथाय, एडिट मेनुरु किंबा शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस सी बटन व्यवहार करी चाहुथिबा लाइन पैराग्राफ किंबा टेक्स्ट रे कॉपी व्यवहार करिया पई हेले तुमको प्रथमे ताहा को सिलेक्ट करिबा पई होइथाय। आमे जेते बेले कॉपी व्यवहार करू सेते बेले कोन होइथाय एही वीडियो रे देखा जाइछि।
ଏବଂ ଆମେ ଏହାକୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରିବା ତାହା ବୁଝାଯାଇଛି। ଏବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି ଆମେ କପି ସବମେନୁକୁ କିପରି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖିବା। କପି କରିବା ପାଇଁ କପି କରିବା ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରଥମେ ତୁମର ଲାଇନ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ। ଏଥିପାଇଁ ତୁମେ ସିଫ୍ଟ ଏବଂ ଏରୋ କି ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ ଏବଂ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ତୁମେ ତୁମର ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଏହାପରେ ଏହାକୁ କପି କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ କର୍ସରକୁ ଏଡିଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ପାଖକୁ ନିଅ, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ତାପରେ ସେଠାରେ ଥିବା କପି ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, କିମ୍ବା ତୁମେ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ସି ବଟନ୍ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏହାପରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ କପି କରିବା ପରେ ତୁମକୁ ପେଷ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ। ଏଥିପାଇଁ ତୁମେ ଯେଉଁଠାରେ ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ସେଠାରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏଡିଟ୍ ମେନୁରୁ ପେଷ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଇ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବ, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ, କିମ୍ବା ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଭି ବଟନ୍ ବ୍ୟବହାର କରି ପେଷ୍ଟ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ଏବଂ ଏହାକୁ ତୁମେ ନିଜ ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ ଅନେକ ଥର ମଧ୍ୟ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବ, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ କପି ପେଷ୍ଟକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏବେ ଆସ ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। କହିପାରିବ ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ? ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ପାରାଗ୍ରାଫ କିମ୍ବା ପେଜ୍କୁ ଗୋଟିଏ ଥରରେ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିଥାଉ। ଏହା ମଧ୍ୟ ଦୁଇଟି ମାଧ୍ୟମରେ ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ, ଏଡିଟ୍ ମେନୁରୁ କିମ୍ବା ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଏ ବଟନ୍ ବ୍ୟବହାର କରି। ଆମେ ଯେତେବେଳେ ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ବ୍ୟବହାର କରୁ ସେତେବେଳେ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ ଏହି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏବଂ ଆମେ ଏହାକୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରିବା ତାହା ବୁଝାଯାଇଛି। ଏବେ ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ କିପରି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି ଶିଖିବା। ଲେଖାଯାଇଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫ କିମ୍ବା ଲାଇନକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କିମ୍ବା ଏଡିଟ୍ ମେନୁରୁ ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଇ କରିପାରିବ। ଏଡିଟ୍ ମେନୁରୁ ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ କରିବା ପାଇଁ ତୁମର ପଏଣ୍ଟର କିମ୍ବା କର୍ସରକୁ ଏଡିଟ୍ ମେନୁ ପାଖକୁ ନେଇକି ଯାଅ, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ, ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ସେଠାରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ, ଯେଉଁଥିରେ ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ବୋଲି ଗୋଟିଏ ଅପ୍ସନ୍ ଲେଖାଯାଇଛି। ଏହା ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ଯାହାଦ୍ୱାରା ତୁମର ପାରାଗ୍ରାଫଟି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସିଲେକ୍ଟ ହୋଇଯିବ। ଏହାକୁ ତୁମେ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଏ ବଟନ୍ ବ୍ୟବହାର କରି ମଧ୍ୟ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ। ଆମେ ଆମର ପାରାଗ୍ରାଫ କିମ୍ବା ଲାଇନକୁ ସିଲେକ୍ଟ ଏଥିପାଇଁ କରିଥାଉ କାରଣ ବିନା ସିଲେକ୍ସନରେ ଆମେ ଏଥିରେ କୌଣସି ଫର୍ମାଟିଂ କରିପାରିନଥାଉ, ତେଣୁ ଆମେ ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥାଉ। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ତାପରେ ଆମେ ଫାଇଣ୍ଡ ଏବଂ ରିପ୍ଲେସ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। କହିପାରିବ ଆମେ ଫାଇଣ୍ଡ ବ୍ୟବହାର କଲେ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଫାଇଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଆମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ କୌଣସି ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ୱାର୍ଡକୁ ଖୋଜି ପାରିଥାଉ। ମନେ ରଖିବ ତୁମେ କେବଳ ସେହି ୱାର୍ଡ କିମ୍ବା ଟେକ୍ସଟକୁ ଫାଇଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ପାଇପାରିବ ଯାହା ତୁମ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ଥିବ ଏବଂ ତାହାର ବନାନ ମଧ୍ୟ ସମାନ ରହିବା ଦରକାର। କହିପାରିବ ଆମେ ରିପ୍ଲେସ୍ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ? ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଆମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ କୌଣସି ୱାର୍ଡ କିମ୍ବା ଟେକ୍ସଟକୁ ଖୋଜିଥାଉ ସେତେବେଳେ ରିପ୍ଲେସ୍ ଦ୍ୱାରା ତାହାକୁ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ୱାର୍ଡ
किंबा टेक्स्ट द्वारा रिप्लेस करि पाई थाउ। फाइंड एवं रिप्लेस मध्य दुईटी माध्यम रे व्यवहार होई थाए। एडिट मेनुरु किंबा शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एफ बटन व्यवहार करी। एबे आसो एही वीडियो देखिबा एवं फाइंड आउ रिप्लेस रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। एबे आमे फाइंड एवं रिप्लेस ऑप्शन को किपरी व्यवहार करा जाए ताहा एही वीडियो देखि सिखिबा। कोनोसी वर्ड किंबा लाइन को जदि आमे फाइंड ऑप्शन द्वारा खोजिया पई चाहिबा, प्रथमतः सही वर्ड किंबा लाइन तुम्हारा पाराग्राफ रे थिबा आवश्यक एवं एहार बनान मध्य समान थिबा आवश्यक। एबे फाइंड ऑप्शन को व्यवहार करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाख को लेकि जाओ, जे भली वीडियो रे देखि पारुछ एवं गोटिए थर क्लिक कर। एबे एठारे थिबा फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर, जो भली वीडियो रे देखि पारुछ तुम्हें देखि पारिबो गोटे बॉक्स ओपन होबो एवं जेउठारे सर्च फॉर लेखा जाइछि सेठारे तुम्हें खोजिया पई चाहूथिबा टेक्स्ट किंबा वर्ड को सेठारे टाइप कर, जो भली वर्तमान वीडियो रे दे टाइप करा जाइछि। मने रखिबो तुम्हें खोजिया पई चाहूथिबा वर्ड रो बनान समान थिबा आवश्यक। एबे एठारे देखि पारिबो दुईटी ऑप्शन रहिछि फाइंड एवं फाइंड ऑल। जदि तुम्हें फाइंड ऑप्शन उपरे क्लिक करुछ तेबे तुम्हें खोजिया पई चाहूथिबा शब्दटी गोटिए थर सर्च हेबो एवं जदि फाइंड ऑल ऑप्शन उपर क्लिक करुछ तेबे सही बनान रे समस्त शब्द गुड़िक सिलेक्ट होई जिवो किंबा हाइलाइट होई जिवो। एबे तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें फाइंड करिथिबा दे शब्दटी जेउ जेउ जागा रे रहिछि सही जागा गुड़िक सिलेक्ट होई जाइछि। एबे जदि या को रिप्लेस करिया पई चाहिबो एडिट मेनू को पुनर्बार जाओ, जो भली वीडियो रे देखि पारुछ एवं फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन उपरे पुनर्बार क्लिक कर। एबे पुनर्बार परी गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं वर्तमान तुमे सही दे शब्द बदल रे अन्य जहाँ भी रिप्लेस करिया पई चाहिबो रिप्लेस विथ बॉक्स रे सही शब्द किंबा टेक्स्ट को टाइप कर, जो भली वर्तमान वीडियो रे टाइप करा जाइछि प्रणव। एवं एठारे मध्ये दुईटी ऑप्शन तुम्हें देखि पारिबो रिप्लेस एवं रिप्लेस ऑल। जदि तुम्हें रिप्लेस ऑप्शन उपरे क्लिक करुछ तेबे दे शब्दटी जेउ जेउ जागा रे रहिछि सेइ समस्त जागा रे प्रणव नामरे रिप्लेस होइ जिवो। तुम्हें फाइंड एवं रिप्लेस ऑप्शन को शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस ए बटन व्यवहार करी मध्य करी परिबो। एही परि भाबरे तुम्हें फाइंड एवं रिप्लेस ऑप्शन को व्यवहार करी परिबो। जेहेतु आमे आजिरो क्लास को एबे शेष करिबा, तुम्हें समस्ते तुमरो राइटर फाइल को बंद कर एवं जदि फाइल बंद करिबारे किछि असुविधा हेउछि तेबे वीडियो को देख एवं सीख। एबे एही वीडियो देखि आमे आमर राइटर फाइल को किपरि क्लोज करा जाए किंबा बंद करा जाए ताहा सिखिबा। एथि पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को क्रॉस भली थिबा ऑप्शन पाखो को नेकी जाओ, जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ एहा को क्लोज बटन कुहा जाए। एहा उपरे गोटे थर क्लिक कर, तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथिरे तीनोटी ऑप्शन देखि पारिबो सेव डिस्कार्ड एवं कैंसल। आजि आमे आमर फाइल को सेव करिबा नाही, तेणु तुम्हें डिस्कार्ड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर, यह द्वारा तुम्हारा फाइल क्लोज होई जिवो। तापरे कंप्यूटर को सठिक भाबरे बंद कर
आजर क्लास रे तुम्हें समस्ते यह शिखिल कि अंडु रेडु कट कॉपी पेस्ट सिलेक्ट ऑल एवं फाइंड आउ रिप्लेस विषय शिखिल कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।